ये ले तेरी मैगी और मेरे मोमोज। यार कुछ कमी लग रही है। क्या हुआ? हाँ, लाल चटनी है ही नहीं इसमें, लेकर आते हैं, मजा आएगा ना। ओ बहन, इतनी चटनी। अरे कुछ नहीं होता यार। अरे तेरी गुर्दे खराब हो जाएंगे। अरे खाने दे यार, एक गुर्दा तो है ना मेरे पास एक्स्ट्रा। बहन अभी भी रुक जा। अरे खाने दे यार, इतनी देर से रुकी हुई हूँ, अब रहा नहीं जा रहा। टेस्टी यार। मजा आ गया। मजा तो कल सुबह आएगा। अरे देखी जाएगी तुम मैगी का।